और यहाँ पर भाई पानी बहुत ही किस के पड़ रहा है। मेरे यहाँ पर मोबाइल पूरे भीग चुका है भाई डाउन लोग कैसे ये। और यहाँ पर भाई ऊपर देखो भाई पानी कैसे पड़ रहा है। मैं यहाँ पर होता नहीं है पेड़ के नीचे हुए बहुत ही खतरनाक तरीके से। तो भाई स्वागत है आप सभी आज के फिर से एक नए वीडियो पर। और आज यहाँ पर हम फिर से आ चुके हैं यहाँ पर घास काटने के लिए। और यहाँ पर आज हमारे साथ होता है हमारे नरसिंह मुआ है, उसके साथ साथ हमारे यहाँ पर यूट्यूबर भी है जो भाई होता है उसके यहाँ पर पास भाई 500 सब्सक्राइबर है भाई, 500 सब्सक्राइबर। और उसके पास लगभग 50 सब्सक्राइबर है जो कि होता है अभी इसने छोड़ दिया मुठल साले ने। मगर क्यों? और भाई आज का होता है बहुत ही सुहाना दिन है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं भाई बहुत ही काला काला बादल है। और भाई यहाँ का होता है बहुत ही ठंडी ठंडी हवा आ रहा है। और वहाँ पर मुठल लोग घास काट रहे हैं वहाँ पर। और यहाँ पर पानी भी पड़ रहा है बहुत लिए मोबाइल भीजते मुझे लिए भाई यहाँ पर पानी भी पड़ रहा है भाई। लोग आज के लिए बस इतना ही क्योंकि भाई आप लोग वहाँ पर भाई बहुत ही काले काले बादल देख सकते हो। और यहाँ पर भाई पानी पड़ रहा है। यहाँ पर आई थिंक आप लोग आवाज़ सुनाई होगा हाँ जी मोसी ठीक है। तो भाई होता नहीं यहाँ पर बहुत ही काला काला बादल है। और यहाँ तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो होता नहीं यहाँ पर पानी बहुत ही ज़ोर ज़ोर से यहाँ पर पड़ रहा है। और मैं होता नहीं यहाँ से मैं निकल नहीं सकता कि भाई यहाँ पर पानी बहुत ही कैस के पड़ रहा है हाँ नहीं मुझे तो भाई यहाँ पर पानी बहुत ही कैस के पड़ रहा है। यहाँ पर आई थिंक आप लोग आवाज़ यहाँ पर सुन रहे होगे। यहाँ पर होता है हमारे ये पहाड़ी में देख सकते हो यहाँ पर पानी का मात्रा कितने सारा है। यहाँ पर भाई पूरे पानी हिला डाला है। और भाई यहाँ पर मैं घास नहीं काट पाता यहाँ पर भाई यहाँ पर मेरे को बहुत ही दिक्कत है क्योंकि भाई यहाँ पर पानी पड़ रहा है। और यहाँ पर होता है मैं मोबाइल लेके वहाँ पर मैं घास काटते जा नहीं पाऊँगा भाई, बहुत ही दुख है मुझे के। और यहाँ पर भाई पानी बहुत ही किस के पड़ा है। मेरे यहाँ पर मोबाइल पूरे भीग चुका है भाई डाउन लोग कैसे ये। और यहाँ पर भाई ऊपर देखो भाई पानी कैसे पड़ रहा है। मैं यहाँ पर होता नहीं पेड़ के नीचे हुए बहुत ही खतरनाक तरीके से बुढ़ जैसा ले। और वहाँ पर मेरा मुठल दोस्त वहाँ पर घास काट रहा है अरे यहाँ पर हमारा मुठल दोस्त वहाँ पर घास काट रहा है, 2 जना, एक मेरा दोस्त है और यहाँ पर एक मेरा भाई है। और भाई यहाँ का ब्यूटी काटते मुझे नहीं फोड़ था। और भाई यहाँ का भाई ब्यूटी बहुत ही खतरनाक है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं मोस्टली के यहाँ पर पानी होता है बहुत ही किस के पड़ रहा है। आप लोग वहाँ पर देख सकते हैं वो पानी कितने पड़ रहा है। और भाई यहाँ का ब्यूटी भाई बहुत ही खतरनाक वाला है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं भाई बहुत ही काला काला बादल है यहाँ पर। और यहाँ पर पानी पड़ रहा है। मेरे यहाँ होता है मोबाइल पूरे भीग चुका है। यहाँ पर होता नहीं पेड़ के नीचे हुई होता है इसको क्या बोलते हैं पिछाड़ी के पेड़। और यहाँ पर पूरे भीज रहा हुए। आई थिंक मेरे को होता है वो कैंप पर जाना पड़ेगा भाई, नहीं तो मेरा यहाँ पर मोबाइल का बैंड बच जाएगा मेरे वहाँ पर 2 दोस्त होता है उसके पास मोबाइल नहीं है तो भाई वो बहुत ही खुश है। यहाँ पर मेरे पास मोबाइल है भाई। मैं होता नहीं ये पेड़ के नीचे होता है मैं उतना अच्छी तरीके से यहाँ पर मैं कवर पर नहीं हूँ। मेरे को होता नहीं यहाँ पर एक परमानेंट कवर चाहिए जिसके लिए मेरे को होता है ना वो वहाँ पर रुको वहाँ पर आप लोग को छपरा आप लोग ने देखा होगा होता है मेरे को वही जाना पड़ेगा। और यहाँ पर मोबाइल भीज रहा है भाई तो ऐसी है भाई। यहाँ पर पानी बहुत ही केस के पड़ रहा है क्या ही बोलूँ।